आज मु आपण मानक पई लिंब कड़र रेसिपी नहीं आसी जोटा कि लिंब कड़ भजा। आपण मैंने लिंब कड़ भजा निश्चय बनई थे किंतु थरे ए प्रोसेस रे बनातु जो मैंने भी लिंब कड़ खाइबा भल पाउन ए प्रोसेस रे बनईकी देले से माने खाइबा बहुत ही पसंद करेंगे। वीडियो को स्किप न करी देखंतु और घरे ए प्रोसेस रे थरे बनातु। नमस्कार, मु इप्सिता मो चैनल इप्सिता स्किचन ने आपण मानक अनेक अनेक स्वागत। एथिपाई देखंतु दुई बिड़ा लिंब कड़ को मुठी आनी मुझा मार्केट रू किणिकी आनी आपण मानक बारी रे जदि लिंब गछ थिबो एनी तो गछरे कड़ अवेलेबल अच्छे आपण माने आनिकी बनै परिबे। डालटा को एमती धरिबे हल्का रे फूल गुड़िक भिड़ी आणले पूरा इजिली बाहरी आसबो फूल गुड़िक जेमती देखौछि आपण माने सेमती करिवे पूरा सहज रे फूल गुड़िक बाहरी आसबो। एबे देखंतु डालरू फूल गुड़िक पूरा सहज रे बाहरी आसला बिल्कुल आ फूल भी डाल रे नाही सेम प्रोसेस रे मुझे सब फूल गुड़िक बाहर कर नेली। हाथ रे टिके हल्का सेमती मक्ची नेबे जहाँद्वारा कि जो डांग सब थी से गुड़ाक सहजरे पूरा बाहरी आसब। एबे सेम प्रोसेस रे सबू फूलर डांग गुड़िक बाहर कर नेली। गोटे बड़ साइज पियाज को ये काटिकी रखी 6 ରୁ 7टी रसुण को छेचिकी रखी बैगन को ये छोट छोट करके काटिकी रखी आपण मैंने आलू को मध्य नहीं पारे। एतिकी लिंब कड़ मु बनईबेनी ताकू भल से धोई नौची अल्प पानी देकी ताकू भल से धोई नेली। देखंतु पानी को बाहर कर नेली। गैस रे करी बसई थी से तेल को दे दूची अल्प तेल देबे। प्रथमे आम से लिंब कड़ को हल्का रे टिके भाजी नबा 1 मिनिट पर्यंत टिके भाजी नबा जहाँद्वारा कि कड़टी आ बेसी पीता लगे नहीं। मीडियम फ्लेम रे ताकू 1 मिनिट पर्यंत भाजी नेबे। एबे देखंतु कड़र कलर हल्का ये चेंज हो आसलानी। एबे ताकू मु प्लेट को काढ़ी नौची आपण मानकु देखौची एतिकी ही भाजीबे ताकू मु प्लेट को काढ़ी नेली। सेम करेई रे आमे आउ टिके तेल को दे दबा। तेल को देके आमे बैगन को सेथिरे दबा। एमती प्रोसेस रे थरे भाजंतु बहुत टेस्टी लागिबो खाइबा पाई पूरा क्रिस्पी रहिबो आउ हेल्दी भी मध्य रहिबो। बैगन को हल्का भाजीबे। बैगन को पूरा छोट छोट करके काटी नेबे। मु ताकू 1 मिनिट पर्यंत टिके कवर करी नेथिली। एबे बैगन पूरा सिझी आसिलानी ताकू टिके खोलिकी आधा मिनिट पर्यंत टिके कलर चेंज होला पर्यंत भाजी नबा। एबे बैगन भाजी हो गला मु ताकू भी मध्य प्लेट को काढ़ी नौची। बैगन को एतिकी ही भाजीबे। सेम करेई रे मुठी सोरिष तेल को दे दोची ताकू सब रिफाइन तेल रे भाजी थिले। तेल बे गरम हो गला 2टी सुखिला लंका को चिरिकी दे देली। 1 चम्मच पंच फुटण को ये ऐड करेली ताकू सब भल से फुटिबा पई छाड़ दबा। फुटण को जेते भल से फुटेबे टेस्टा बहुत ही बढ़िया आसीबो। एठी मु रसुण को जो छेचिकी रखी ताकू दे दूची ताकू लाइट गोल्डन कलर हैला पर्यंत टिके भाजीबा। देखंतु रसुण कलर ये चेंज हो गला। काटी रखिथिबा पियाज को ये दे दूची। पियाज को बेसी भाजीबे नहीं हल्का टिके भाजीबे। गैस रे फ्लेम को लो टू मीडियम रे रखिथिबे। देखो ये पियाज कलर पूरा चेंज हो गला। पियाज को एतिकी भाजी नेबे। एठी मु भाजी रखिथिबा बैगन को दे दूची। बैगन को भल से पियाज सहित मिसई नबा। मिसईकी एठी मु भाजी रखिथिबा लिंब कड़ को दे दूची ताकू भल से बे मिसई नौची। दर्शक बंधु आपण माने ए प्रोसेस रे थरे बनांतु घर लोकन को बहुत ही पसंद आसीबो। एठी मु हाफ टेबल स्पून हळदी को दोची स्वाद अनुसार लूण को एठी दे दोची ताकू भल से बे मिसई नौची। टिके कलर भल आसिया पई मुठी हळदी ऐड करछि आपण माने स्किप मध्य करि परिबे। ताकू लाइट गोल्डन कलर हैला पर्यंत टिके भाजीबा जहाँद्वारा कि लिंब कड़टी एते पीता लागिबो नहीं। देखंतु कलर पूरा चेंज हो गला। लिंब कड़टी पूरा भल से भाजी हो गला। एठी गैस रो फ्लेम को ऑफ करि नौची। ताले दर्शक बंधु आपण माने देखिले घरे थिबा सामग्री रे केमती सहज उपाय नुआ उपाय मध्य आपण माननकु लिंब कड़ भजाटी बनैकी देखैली। निश्चय एटा को आपण माने बनेबे गरम भात पखाला भात सेतेरा बहुत ही बढ़िया लागिबो। घर लोक मध्य बहुत पसंद करिवे। जदि आजिर वीडियोटी आपण मानकु पसंद लागिथिबो प्लीज गोटे लाइक करि नेबे। एमती सहज आ नुआ रेसिपी देखिबा पई मो चैनल को सब्सक्राइब करबा को बिल्कुल भूलिबे नहीं। ताले आज पई रहुची पुणी आसीबी नेक्स्ट वीडियो रे किछि नुआ रेसिपी नै। नमस्कार।